ये सैमसंग की फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है और उसमें क्या है, स्पिन के टाइम बहुत ज़्यादा साउंड कर रही है मशीन। तो फिलहाल मैं वो चीज़ भी आपको दिखाता हूँ और यहाँ पर आप साउंड सुन लें पहले। तो अभी फिलहाल क्या है, हमने मशीन जो है स्पिन मोड पे ऑन की। पहले ये जो है ऑन होगी, फिर उसके बाद देखेंगे आप किच किच की चै चै की आवाज़ कर रही है। ये देखिए इस तरीके से साउंड कर रही है मशीन, मतलब ये साउंड आ रहा है, बहुत ज़्यादा साउंड कर रही है मशीन, ये देखें। तो अभी फ़िलहाल मैं आगे भी दोबारा मैं इसको ऑन ऑफ करके दिखा दूँ, जिससे कि आपको प्रॉपर तरीके से समझ आ जाए अगर इस तरीके से साउंड करती है मशीन तो क्या दिक्कत रहती है। अभी आप दोबारा सुने। तो फिलहाल स्पिन भी मैंने दोबारा की, ये देखें, मतलब मशीन जो है फिर से ऑन होगी, मतलब ट्रेन मोटर जो है अपनी तरफ फिर से ट्रेन कॉक को अपनी तरफ खींचेगी, उसके बाद जो है फिर ये साउंड करेगी मशीन। तो आप देख रहे हैं ये साउंड आ रहा है, मतलब किस चीज़ का साउंड आ रहा है। इस तरीके की अगर दिक्कत आ रही है, इस तरीके की अगर आपके सामने प्रॉब्लम आ रही है तो आप उसको कैसे ठीक कर सकते हैं, इसी के बारे में ये वीडियो को आपको क्या है कंप्लीट वॉच कर लेना है, जिससे कि मैं आपको जो इन्फॉर्मेशन दूँ वो अच्छे से समझ आ जाए। अच्छा, स्टार्टिंग साउंड ये है, बाकी जो है ठीक चलती है, फिर बीच में साउंड करती है कभी कभी, और बीच में साउंड करके या फिर कपड़े बहुत ज़्यादा पड़े हैं तब भी ये साउंड करती है। इस तरीके से ये साउंड हो रहा है। तो इसी के बारे में ये वीडियो है। तो अभी फ़िलहाल सिंपली क्या करते हैं, इसको मशीन को दोबारा ऑन करते हैं, फिर से आपको एक बार साउंड सुना दें, जिससे कि अच्छे से समझ आ जाए कि हाँ साउंड किस तरीके का हो रहा है, जिससे कि मैं आप जब प्रॉब्लम जो है इसकी ठीक करें तो आपको समझ आ जाए और जिस बारे में बताऊँ आपको डिटेल से पता लग जाए कि इस तरीके से अगर आपके सामने फॉल्ट आ रहा है तो आप स्टेप बाय स्टेप उसको भी ठीक कर लें। तो अभी फ़िलहाल देखें, दोबारा से मैंने किया है, जिससे कि आपको एक बार और दिखा सकूँ कि साउंड किस तरीके का हो रहा है। तो फिलहाल यहाँ पर फिर से जो है ट्रेन मोटर अपनी तरफ खींच लिया इसने ट्रेन कॉक को, उसके बाद जो है अब ये चलना स्टार्ट होगी। इस तरीके का ये साउंड कर रही है मशीन। तो ये देखें आप, मतलब ये साउंड आ रहा है, ये साउंड आ रहा है बिल्कुल ही। तो इस तरीके का अगर साउंड आ रहा है तो कुछ नहीं करना है आपको, सिंपली पहले मशीन को हम डाउन करते हैं, फिर आपको आगे की जो दिक्कत है वो दिखाते हैं। तो अभी फ़िलहाल करते हैं मशीन को ऑफ़ करते हैं। मशीन ऑफ़ करने के बाद फिर जो है इसमें जो दिक्कत है वो उसकी दिक्कत दूर करते हैं। मतलब साउंड इसलिए मैंने दिखाया बार बार, जिससे कि आपको क्लियर नज़र आ जाए, क्लियर समझ आ जाए कि साउंड आ कहाँ से रहा है। कभी कभी ऐसा होता है कि आपकी जो मशीन होती है स्पिन के दौरान आप चलाते हैं तो मतलब इस तरीके का साउंड नहीं आता है, वो अलग साउंड होता है, ठीक है। तो उस तरीके का अगर साउंड हो रहा है तो वहाँ पे ज़्यादातर क्या होता है, गियर बॉक्स आपका ख़राब होता है, तब ये दिक्कत आती है, ठीक है। और मतलब जो गियर बॉक्स है उसका क्लीज असेंबली बोलते हैं, तो वहाँ पे तब ये दिक्कत आती है। तो यहाँ पे इसकी जो ट्रेन मोटर है एकदम प्रॉपर वर्क कर रही है, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी इसकी जो ट्रेन असेंबली है वो भी अच्छे से वर्क कर रही है, इसके अंदर जो लॉग है वो भी अच्छे से वर्क कर रहा है, मतलब इसके अंदर जो क्लिस असेंबली का लॉग है वो भी अच्छे से काम कर रहा है। बस जो दिक्कत है वो आपके साथ शेयर करनी है, उसको ठीक करके भी फिर उसके बाद जो है दोबारा से मशीन को ऑन करेंगे, उसके बाद जो दिक्कत है वो 100% इसमें सॉल्व करेंगे। तो अभी फ़िलहाल आप समझ गए कि जो है मशीन किस तरीके का साउंड कर रही है। अभी फ़िलहाल मशीन जो है अब देख एकदम ओके चल रही है, कोई दिक्कत नहीं। फिर बीच में ये साउंड करती है इसी तरीके का जैसे कि मैंने आपको दिखाया था। तो अभी फ़िलहाल क्या करते हैं, मशीन को जो है ऑफ़ करते हैं, उसको मशीन जो है डाउन करते हैं, ठीक है। नीचे की साइड लेते हैं मशीन, फ़िलहाल हमने जो है ऑफ़ कर दी है, बाकी मशीन जो है डाउन साइड करते हैं। उसके बाद जो है यहाँ पर सिंपली हम दिखाते हैं इसकी जो क्लिच असेंबली है उसको दिखाते हैं। तो फिलहाल मशीन जो है हमने डाउन कर दी है, बाकी इसका नीचे का पैनल तो फिलहाल है ही नहीं। और उसके बाद जो है यहाँ पर इसका सामने वाला जो पैनल है पहले हम इसको ओपन करते हैं। इसमें क्या है 10 mm की बोटी लगती है। ये जो होता है किस पर्पज़ से यूज होता है, ये जो कवर होता है वो इसलिए होता है कि आपकी वायरिंग जो है इसमें टच ना हो, सेफली रहे, नीचे से कोई चीज़ टच ना हो जब ये गियरबॉक्स मूव करे, इसलिए ज़्यादातर यूज होता है ये वाला जो कवर होता है। तो 2 स्क्रू होते हैं, दोनों आपको बारी बारी से ओपन कर देना है जिससे कि ये जो है कवर बाहर आ जाए। दोबारा आपको इसी तरीके से फिट भी कर देना है। तो फिलहाल यहाँ पर जो कवर है हमने इसको बाहर कर दिया है। बाकी इसकी बेल्ट देखना है पहले आपको कि बेल्ट ज़्यादा लूज़ तो नहीं है। बेल्ट एकदम ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, इतनी लूजिंग रहती है बेल्ट में। अगर ज़्यादा लूजिंग रहती है तो आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, बेल्ट जो है आप मोटर थोड़ा नीचे कर देंगे, उसके बाद जो है फुली मतलब अच्छे से टाइट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है मोटर जो है पहले बेल्ट को निकाल देना है। बेल्ट जो है बड़े एहतियात से निकालना है। अगर बेल्ट आपकी जो है
जब निकालेंगे तो उस समय क्या होता है, इसका गियर बॉक्स होता है, ये देखें आप पुली की तरफ हाथ नहीं लगाना है वरना बहुत ज़्यादा दिक्कत हो सकती है, क्योंकि पुली जो है इससे हाथ कट सकता है। ये देखें आप इसका क्लिच, फिलहाल मैं इसको निकाल के अब दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देखें ये जो गरारी होती है, गरारी बहुत ज़्यादा साउंड करती हैं, गरारी घिस जाती है, तब ये दिक्कत आ रही है। फिलहाल इसको मैं ओपन करके दिखाऊंगा। अभी फ़िलहाल हम इसको जो है, इसकी जो क्लिच असेंबली आप देखें, ये इस तरीके से, अगर हम इस तरीके से करते हैं तो यहाँ पर साउंड हो रहा था, मतलब ये जो है यही साउंड कर रही थी क्लिच असेंबली। तो अभी सिंपली हम क्या करते हैं, इसकी जो सामने वाली जो पुली गियरबॉक्स की, उसको हम ओपन करते हैं, मतलब जो हमारी पुली है, पुली को बाहर लेते हैं। ये देखें यहाँ पर स्पेस है, ये फ्री है, तब दिक्कत आती है, या फिर ये जो है इसकी गरारी घिस जाती है तब ये दिक्कत आती है। अभी सिंपली क्या करते हैं, हमने स्क्रू ड्राइवर इसका जो है इसके होल में इन कर देना है, उसके बाद जो है सामने अंदर की तरफ साइड यहाँ पर कर देना है। उसके बाद जो है हमने यहाँ पर की लगानी है, यहाँ पर 12 की है, 13 की, 12 या 13 की लगती है, फिलहाल यहाँ पे 12 की है। तो आप जो है इस तरीके से इसको ओपन कर सकते हैं, इसका नट। बाकी जो नट है अब आप थोड़ा एहतियात से पकड़ना है, जिससे कि ऐसा हो कि आप पे इसकी जो धार होती है बहुत ज़्यादा तेज़ होती है पुली की, वो आपके हाथ में लग ना जाए वरना हाथ कट सकता है। तो फिलहाल यहाँ पे क्या है, सिंपली हम इसका नट ओपन कर दिया, बाकी इसका जो वार्सल है वो भी बाहर ले लिया। अभी फ़िलहाल क्या करते हैं, इसकी पुली जो है पुली बाहर लेते हैं, ठीक है। पुली बाहर लेने के बाद जो है मैं आपको दिखाऊंगा, ये देखें आप पुली इस तरीके से बाहर निकाल सकते हैं। अब बात करते हैं, यहाँ पर देखें ये चीज़ इस तरीके से लगी है, अगर ये ज़्यादा टच होगी, इसका एक नट होता है वो मैं आपको बाद में बताऊँगा किस तरीके आपको इसको एडजस्टमेंट करना है, ठीक है, तब भी साउंड होता है। अच्छा, उससे पहले मैं एक चीज़ दिखा दूँ, यहाँ पर जो है दोनों चीज़ आपको गरारी निकालना है, इसका स्प्रिंग जो है वो देखते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है, एक स्प्रिंग लगा होता है, जो कि आप देखें ये हल्का बैंड हो गया है, ये देखें आप इस तरीके से ये बैंड हो गया, मतलब बीच में से क्रैक हो गया है हल्का सा, ठीक है। फिलहाल इतना नहीं हुआ है मगर फिर भी हाँ हो गया है। तो फिलहाल इसको भी आप चेंज कर सकते हैं और अपनी प्रॉब्लम को 100% सॉल्व कर सकते हैं। बट इससे पहले जो है इन गरारी को देखना है आपको। अगर ये गरारी घिस जाती है तब भी आपका मशीन जो है इस तरीके की चीज़ की आवाज़ करती है, गरारी अच्छे से ग्रिप नहीं फंसती है, तब ये दिक्कत आती है। तो अभी फ़िलहाल क्या है, सिंपली हम इसमें इसका जो है प्ले देख लें। प्ले तो ज़्यादा नहीं है फिलहाल, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। इस तरीके से इतनी तो प्ले रहती है, ज़्यादा होती है तो आपके अंदर से गरारी भी कट जाती है। तो इसका लॉग लेना है और लॉग जो है इस तरीके से इसमें कनेक्ट करना है। और दूसरी बात ये जो है, इसकी एक गरारी और होती है, उसका भी लॉग होता है, दोनों लॉग आपको कनेक्ट कर देना है। और उसके बाद जो है अंदर इसको बिल्कुल ही फिट कर देना है इस तरीके से। ये देखें बिल्कुल ही आपस में कनेक्ट हो जाए, क्योंकि स्प्रिंग का जो मेन काम होता है वो इन दोनों गरारी को आपस में कनेक्ट करने का होता है। तो फिलहाल यहाँ पे इसको कनेक्ट करते हैं, क्योंकि अगर आपका जो स्प्रिंग ख़राब होता है तो आपको सिंपली कुछ नहीं करना है। अगर स्प्रिंग ख़राब हो जाता है, बैंड मतलब आपके कपड़े अच्छे से ड्राई नहीं होते हैं, नमी रहती है, तो आपका स्प्रिंग ख़राब होता है, तो आप उसको भी चेंज कर सकते हैं। या फिर मशीन बहुत ज़्यादा किच किच की आवाज़ कर रही है तो आप स्प्रिंग देख सकते हैं, तो उस कंडीशन में भी अमेज़ॉन पे, फ्लिपकार्ट पे मिल जाता है, तो आप ऑनलाइन ले सकते हैं। तो फिलहाल यहाँ पर जो है इसकी गरारी हमने कनेक्ट कर दी। अभी इसकी पुली जो है कनेक्ट करते हैं। उसके बाद जो है मैं दूसरी दिक्कत बताता हूँ कि इसमें क्या दिक्कत हो सकती है, जो कि आपके स्पिन चलाने के टाइम पे हो रही थी। तो फिलहाल अभी क्या है, हम इसमें इसका बार्सल वगैरह जो है इसमें कनेक्ट करते हैं और उसके बाद जो है यहाँ पे कनेक्ट करके उसके बाद जो है इसको फुली टाइट कर देते हैं। तो अभी सिंपली क्या है, इसका नट जो है, नट भी हम इसमें टाइट करके और उसके बाद जो है सिंपली इसको कनेक्ट कर देना है, ठीक है। और उसके बाद जो है कनेक्ट करने के बाद जो है इसको फुली टाइट करते हैं। उसके बाद इसकी जो बेल्ट है वो हम चलाते हैं। पहले हम इस तरीके से स्क्रू ड्राइवर इसमें होल में डालते हैं, इसको हमने कनेक्ट कर दिया है। अभी फ़िलहाल इसकी बेल्ट में हमने इसको मतलब कर दी है, जो इसकी बेल्ट है, बेल्ट इसमें इस तरीके से, ये देखें आप इस तरीके से कर सकते हैं बड़ा एहतियात से, ठीक है। ये देखें आप बेल्ट भी चढ़ गई। अगर आपकी बेल्ट बहुत ज़्यादा लूज है, हल्की सी मोटर नीचे कर सकते। अब देखें आप ये जो है इसका नट एडजस्टमेंट के लिए होता है। कभी कभी ऐसा होता है ये नट जो है थोड़ा ज़्यादा फ्री हो जाता है इस साइड, तो आपको इसको जो है आगे पीछे कर सकते हैं, मतलब इसका जो क्लिच है उसको आगे पीछे कर सकते हैं, ठीक है। मेन काम ये होता है, इस तरीके से आपको की लेना है, की जो है ऑटोमेटिक की है यहाँ पर, तो हमने की लिया। उसके बाद जो है इसको थोड़ा सा पीछे करते हैं नट को, जिससे कि जो साउंड कर रही है मशीन साउंड ना करे, ठीक है। पहली दिक्कत थी जो मैंने आपको बताई थी वो आपकी स्प्रिंग की थी, दूसरी दिक्कत जो है इस नट की है। तो आपको दोनों चीज़ें बारी बारी से चेक करना है। तो अभी फिलहाल हमने क्या है, इसको एडजस्ट कर दिया है। बाकी जो इसको फुली टाइट करते हैं इस तरीके से, जिससे कि इसको टाइट कर दें, उसके बाद जो है दिक्कत नहीं होना चाहिए। तो अभी फ़िलहाल हम क्या करते हैं, सिंपली इसको टाइट करते हैं। बट इससे पहले जो है आपको की लेना है, या फिर जो है प्लास ले लें, प्लास की मदद से भी आप इसको टाइट कर सकते हैं। यहाँ पे क्या है, फुली टाइट कर देना है इस तरीके से। जब आप टाइट कर देंगे उसके बाद जो है हम स्पिन चलाएंगे, तो उसके बाद जो है साउंड मशीन नहीं करेगी बिल्कुल ही आपका। तो फिलहाल यहाँ पे इस तरीके से टाइट करते हैं। अभी क्या है, इसका जो इसका नट है, ये नट जो होता है
मतलब जो है एडजस्टमेंट के लिए होता है कि आप आगे पीछे कर सकते हैं। आपका क्लिच अगर दिक्कत दे रहा है, मतलब जो क्लिच है वो दिक्कत दे रहा है, तो आप इसको आगे पीछे कर सकते हैं। उसके अकॉर्डिंग क्या होगा, आपका नीचे जो साउंड हो रहा है, गरारी खिंच जाती है, तो उसमें ज़्यादा मदद करता है आपका ये नट। ये नट जो होता है स्पेशली इसी के लिए होता है। तो आप इसको बिल्कुल अच्छे से फुली टाइट कर दें, इससे कि लूजिंग नहीं रहना चाहिए, वरना दिक्कत आएगी। तो फिलहाल यहाँ पे क्या है, जब आपकी स्पिन मोड होगी तो इसके बाद जो है ये प्रॉपर तरीके से मूव करेगा, अच्छे से ये जो उठना स्टार्ट हो जाएगा। तो अभी फिलहाल करते हैं इस तरीके से, आप देखें ये काम करेगा। अभी फिलहाल मशीन ऊपर लेते हैं, उसके बाद जो है स्पिन मोड पे ऑन करके और फिर दिखाते हैं। आप देख रहे हैं बिल्कुल ही साउंड नहीं कर रही है मशीन, एकदम ओके है, कोई दिक्कत नहीं। इस तरीके से आप अपनी प्रॉब्लम को 100% सॉल्व कर सकते हैं। ये देख लें आप, बिल्कुल ही मशीन जो है अच्छे से वर्क कर रही है, एकदम प्रॉपर जो है बिल्कुल ही मूव कर रही है और बिल्कुल ही साउंड नहीं हो रहा है। हालांकि इससे पहले बहुत ज़्यादा साउंड हो रहा था मशीन में, तो अभी साउंड नहीं हो रहा है, तो एकदम अच्छे से काम कर रही है। तो नट और प्लस आप स्प्रिंग देख लें, अगर स्प्रिंग आपका ठीक है तो फिट कर दें, वरना आप नट को एडजस्टमेंट कर सकते हैं। तो अगर वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नहीं विजिट कर चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग।